ये छोटी सी कबूतरी एक पुरानी ट्रेन की पटरी पर एक पौधा लगाती है, आम का, और रोज उसे पानी पिलाता है। धीरे धीरे जब पौधा बड़ा होने लगता है तो उस पर आम के फल लगने लगते हैं। लेकिन एक दिन एक ट्रेन आती है और उससे पेड़ से टकरा जाती है, जिससे पेड़ पूरी तरह टूट जाता है। लेकिन कुछ दिन बाद पेड़ फिर से जिंदा हो जाता है और बड़ा होकर आम के फल देना शुरू होता है। लेकिन कबूतरी फिर भी रो रही थी, क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया। आपने